नाज़रीन वीडियो देखने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा इस तरह हमारी वीडियोस और नोटिफिकेशन आप तक बिलार कावट पहुंचती रहेंगी इंलाही व सलातो व सलामू अला बेशक अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते नबी अलैहि पर दुरूद और सलाम भेजते हैं ए ई मान वालो तुम भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वल्लम पर कसरत से दरुद सलाम भेजा करो इस आयत मुबारक में अल्लाह ताला ने जो बात इरशाद फरमाई कि मैं अपने नबी पाक पर दरुदो सलाम भेजता हूँ इससे मुराद ये है कि अल्लाह ताला अपने नबी पर रहमत नाजल फरमाते हैं और फ़रिश्तों में इस बात का तजकरा फरमाते हैं और फ़रिश्ते जो अल्लाह के नबी सल व्ल् पर सलाम भेजते हैं इससे मुराद ये है कि फरिश्ते अल्लाह के नबी सलाम की बुलंदी दराजात की अल्लाह ताली से दुआ फरमाते हैं और इसीलिए ईमान वालों को इस बात का हुक्म दिया गया है कि ए ईमान वालों तुम भी अल्लाह के नबी अलैहि आल् पर कसरत से दुरुदा सलाम पढ़ा करो अब अल्लाह के नबी सर सलाम पढ़ने की बरक़ात और समारात क्या हैं अल्लाह के नबी आई सलात वाम ने फरमाया कि जो बंदा मेरी ज़ात के ऊपर एक मरतबा दरूद पढ़ता है सल अल्लाहा आशारा अल्लाह उस बंदे के ऊपर अपनी दस राहमत नाजर फरमा देते हैं और इसी तरह फरमाया कि जो बंदा मेरी जात के ऊपर एक मरतबा दरूद सलाम पढ़ता है अल्लाह बंदे के दस गुनाह मुआ फरमा देते हैं दस दर्जात अल्लाह तुलंद फरमा देते हैं और दूसरी हदीस मुबारका के अल्फाज का तर्जुमा यूँ है रसूलुल्लाह रसूल सल्ला व्लम ने फरमाया जो इंसान मेरा नाम सुनकर मेरी ज़ात के ऊपर दुरुदो सलाम नहीं पढ़ता वो इंसान बखील है और अल्लाह की जन्नत से वो महरूम कर दिया जाता है इसलिए अल्लाह के नबी सला वसलम ने फ़रमाया वो दुआ जिस दुआ के अंदर मेरी ज़ात के ऊपर सलाम ना पढ़ा जाए वो दुआ कभी कबूल नहीं होती और उस दुआ को रद्द कर दिया जाता है इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से सलाम पढ़ना चाहिए और हज़रत उबैबन काब रज़ी ताला तन अल्लाह के रसूल वसल्लम की ख़िदमत में हाजिर होते हैं और आकर अर्ज करते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं अल्लाह ताला से दुआ करना चाहता हूँ और अपनी दुआ के अंदर आप अलैहि वसल्लम पर कितना वक्त सलाम भेजा करूँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया मा शेत है ए जितना तेरा दिल चाहे जितना तुम चाहो अल्लाह के रसूल अलैहि वसल्लम मैं अपनी दुआ का चौथाई हिस्सा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और सलाम भेजा करो आपने फ़रमाया ये भी ठीक है फ़ाइन ज़िद्द फह अखेर का अगर तो इससे ज़्यादा कर ले तो तेरे लिए और बेहतर है कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं अपनी दुआ का निसफ वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और सलाम भेजा करो आपने फ़रमाया ये भी ठीक है अगर तू ज़्यादा कर ले तो तेरे लिए और बेहतर है कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी दुआ का एक तिहाई हिस्सा फरमाया ये भी ठीक है अगर इससे ज़्यादा कर ले तो और ज़्यादा बेहतर है अल्लाह के नबी अलैहि वल्म से सहबी उबई बने काजी अल्लाह तर्ज करते हैं अल्लाह के रसोल वसल्लम मैं अपनी दुआ का सारा हिस्सा आप सल्ला सल वसल्लम पर द्रोदो सलाम पढ़ता रहूँगा तो नबी पाक सल्ला सल वम ने फिर दो खुशखबरियाँ बयान फ़रमाईं दो इनाम बयान फरमाए आपलील्ला वसम ने फ़रमाया तुक फम का व युग फारोला का जम्बू का जब तू तो मेरी ज़ात के ऊपर कसरत से दुरुदो सलाम भेजेगा अल्लाह ताला तेरी परेशानियाँ भी दूर फरमा देगा और अल्लाह ताला तेरे गुनाहों को भी मुआफ़ फरमा देगा याद रखिएगा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि जो इंसान ये चाहता है कि उसके ग़म दूर हो जाएं, उसकी परेशानियां दूर हो जाएं, वो मेरी ज़ात के ऊपर कसरत से दुरूद सलाम भेजा करे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़यामत वाले दिन उस बंदे को मेरी शफ़ाअत नसीब होगी जो बंदा मेरी जात के ऊपर कसरत से दुरूद दरुदो सलाम पढ़ने वाला होगा अल्लाह ताला हमें ज़्यादा से ज़्यादा नबी आ सलात सलाम पर दरुद सलाम पढ़ने की तौफीक अता from my